अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। अब हम करते हैं हमारा एक और टॉपिक हमारे हेड एंड नेक से रिलेटेड, बहुत इंपॉर्टेंट, विच इज़ स्नोरिंग। ठीक है, स्नोरिंग हम फेरिंग्स का आखिरी चैप्टर है अगर हम देखें ढिंगरा के ऑर्डर के हिसाब से। इंपॉर्टेंट इसलिए मैंने इसको स्किप नहीं किया बिकॉज आपकी जनरल लाइफ का टॉपिक है, बहुत ज़्यादा आता है। और आपका पूरा का पूरा लॉन्ग क्वेश्चन आया हुआ था स्लीप एपनिया के बारे में, 2-3 दफ़ा रिपीट हुआ है पास्ट पेपर्स में। उसके अलावा इसमें कुछ ऐसी डेफिनेशंस हैं विच आर आस्क्ड मल्टीपल टाइम्स इन योर एमसीक्यूज एंड वाइवास। ठीक है, इस वजह से बिकॉज ये बहुत कॉमन है, खराटे लेना तकरीबन हर दूसरा बंदा लेता है, तो इसलिए अगर आपको ऐसी कॉमन चीज़ों की इन्फॉर्मेशन नहीं होगी तो यू आर नॉट एबल टू पास योर एग्जाम, योर वाइवा और एनीथिंग एल्स। ठीक है, तो इस वजह से मैंने इसको स्किप नहीं किया। अदरवाइज मैं तकरीबन वो टॉपिक्स पहले कवर कर रही हूँ जो ज़्यादातर आते हैं, जो ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं। मेरी कोशिश है कि मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पहले करूँ। इंशाल्लाह इसके बाद स्नोरिंग एंड स्लीप एपनिया के बाद जो है ना हम डायरेक्टली लैरिंग्स स्टार्ट करेंगे। लैरिंग्स का मेजर पोर्शन है और फिर हमारा थ्रोट ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा। ठीक है, एंड देन विल मूव बैक टूवर्ड्स द नोज, जो उसके टॉपिक्स रह गए थे। इंशाल्लाह ईएनटी जल्द से जल्द विद इन अ मंथ खत्म कर लेते हैं। अच्छा, बात आती है स्नोरिंग पे। स्नोरिंग आपको पता है कि हमारे उर्दू में इसको कहते हैं खराटे लेना, और अगर हम इसकी डेफिनेशन की बात करें तो अनडिजायरेबल साउंड जो स्लीप के दौरान आती है, अनडिजायरेबल डिस्टर्बिंग साउंड फ्रॉम योर एयरवेज दैट कम ड्यूरिंग स्लीप इज कॉल्ड एज स्नोरिंग। अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं, ठीक है, तकरीबन 25% एडल्ट मेल्स एंड 15% एडल्ट फीमेल्स जो है वो स्नोर करती है। ठीक है, और जैसे जैसे बंदे की उम्र बढ़ती जाती है उस तरह से इसकी प्रेवलेंस भी इंक्रीज होती जाती है। ठीक है, ज्यादातर लोग स्नोरिंग करने लग जाते हैं। अभी हम देखेंगे कि इसका पूरा मैकेनिज्म क्या है। उससे पहले कुछ डेफिनेशंस जो बार बार हमारे मुंह पे आएंगी, मतलब रिपीट होंगी, वो करना जरूरी है। एपनिया, आपने पहले भी एपनिया का वर्ड पढ़ा हुआ है। इसका मतलब होता है कि सिसेशन ऑफ ब्रीथिंग। ठीक है, जनरली एपनिया हमारा होता है कि सिसेशन ऑफ ब्रीथिंग, कंप्लीट सिसेशन, और ऐसी ब्रीथिंग की सिसेशन के आपके नोज और माउथ इन्हीं दोनों जरियों से हम ब्रीथ कर रहे हैं ना, यहाँ पर कोई एयर प्रेजेंट नहीं होगी। देयर विल बी कंप्लीट एब्सेंस ऑफ एयर एट योर माउथ और नोथ, उसको हम एपनिया कहते हैं। और अगर मैं स्लीप एपनिया की बात करूँ तो वो ये होगा कि सिसेशन ऑफ ब्रीथिंग ड्यूरिंग स्लीप विच लास्ट फॉर एटलीस्ट 10 सेकेंड्स। ऐसा नहीं है कि हम अचानक से एक आध सेकंड के लिए आपका सांस मतलब रगा आपको के नहीं आया, 2 सेकंड के लिए, वो एपनिया कंसिडर नहीं होता। स्लीप एपनिया हम तब कहेंगे जब 10 सेकंड के लिए आपको सांस ना आए और 10 सेकंड बाद इट विल बी फाइन। ठीक है, और हमारे पास इस तरह के एपिसोड जो हैं वो 1 घंटे में 5 एपिसोड्स या उससे कम होना तो 1 घंटे में नहीं, मतलब एक स्लीप टाइम में नॉर्मल होता है। ठीक है, कोई ऐसे मसले की बात नहीं होती, ऐसा हो जाता होता है बिकॉज कभी इंसान की पोजीशन जो है वो ऐसी होती है, सोते हुए आप बिल्कुल मुसलसल अगर स्ट्रेट लेटे रहो तो कभी कभार आपकी सिक्रीशंस जो है वो जमा होने लग जाती है। नॉट एवरी टाइम, हर किसी के केस में नहीं होता, लेकिन कुछ लोगों में होता है, तो उसे हम एबनॉर्मल नहीं कंसिडर करते। एपनिया इंडेक्स होता है ये कि 1 घंटे में एपनिया के कितने एपिसोड्स आए हैं, मतलब 1 घंटे में आपका सांस 10 सेकंड के लिए या उससे ज्यादा के लिए कितनी दफा रुका है। 10 सेकंड से कम को स्लीप एपनिया कंसिडर नहीं करते, 10 सेकंड से ज्यादा या 10 सेकंड को कंसिडर करते। तो 1 घंटे में अगर आपकी एपनिया के एपिसोड जो है वो मोर देन 5 होते हैं या फिर 2-3 से ज्यादा होते हैं तो फिर वो हमारे लिए कंसिडरेबल होते हैं। हाइपोपनिया, हाइपो का वर्ड हमेशा डिक्रीज के लिए इस्तेमाल होता है कि डिक्रीज्ड एयरवे या डिक्रीज्ड एयर फ्लो इन एयरवेज इज नोन एज हाइपोपनिया। कुछ लोग इसको कहते हैं कि 50% अगर डिक्रीज हो जाए आपका एयर फ्लो तो वो जाहिर सी बात है कि आपको फील होगा कि यार आपको सही से सांस नहीं चल रहा है, इसको हाइपोपनिया कहते हैं। आरडीआई इज रेस्पिरेटरी डिस्टर्बेंस इंडेक्स। ठीक है, इसको एपनिया हाइपोपनिया इंडेक्स भी कहते हैं कि हमारे पास 1 घंटे में 1 आवर में कितनी एपिसोड्स ऑफ एपनिया एक पेशेंट को आ रही हैं और हाइपोपनिया आ रही है, मतलब 1 घंटे में वो कितनी दफा ऐसा होता है कि वो सांस ना आने से और या फिर सांस कम आने से उठता है, उसको हम कहते हैं रेस्पिरेटरी डिस्टर्बेंस इंडेक्स या एपनिया हाइपोपनिया इंडेक्स। तो इसको हम इसके कुछ स्केल्स भी हैं, माइल्ड मॉडरेट से, वो आपने देख लेना। ठीक है, अराउजल, अराउजल ये होता है कि आपका नींद से आपको एपनिया की वजह से या किसी और रेस्पिरेटरी एफर्ट की वजह से अगर आंख खुल जाए तो उसको हम हमारी ईएनटी की लैंग्वेज में अराउजल कहते हैं। नॉर्मली तो अराउजल से मुराद होता है ना कि उठ जाना, जाग जाना इज अराउजल, लेकिन हमारे ईएनटी में बात करेंगे कि अगर आप एपनिया से या किसी और रेस्पिरेटरी सिस्टम के मसले से, एफर्ट से आपकी आंख खुल जाती है तो वो आपका अराउजल होता है। ठीक है, अराउजल इंडेक्स है 1 घंटे में कितनी दफा आपकी आंख खुलती है बिकॉज ऑफ दीज प्रॉब्लम्स। स्लीप एफिशिएंसी ये होती है कि आप कितने देर सोए हैं डिवाइडेड बाय कितनी देर, जितनी देर से आपकी लाइटें बंद थी, मतलब आप सोने के लेटे, सपोज आप सोने के लिए लेट गए हैं बेड पे और आपने लाइटें बंद कर दी, मोबाइल रख दिए और उसके बाद आपको नींद नहीं आ रही, जब से आप लेटे हैं तब से हम टाइम काउंट करना शुरू करेंगे और जब आपको नींद आ जाएगी फाइनली, सपोज किसी को घंटे बाद आती है, किसी को 2 घंटे बाद और किसी को 1 मिनट बाद आ जाती है,
तो वो जो जब भी आएगी वो स्लीप कितनी देर की थी और लेटे कितनी देर रहे हैं, स्लीप आने में कितनी देर लगी, दैट इज स्लीप एफिशिएंसी, ठीक है। तो ये हमने कितने स्लीप के जो आवर्स होते हैं उसको हम डिवाइड कर देते हैं मिनट, स्लीप के जो मिनट्स होते हैं उसे हम डिवाइड करते हैं मिनट्स द पर्सन वाज इन बेड फॉर स्लीप, ठीक है। अच्छा, उसके बाद है मल्टीपल स्लीप लेटेंसी टेस्ट और नैप टेस्ट। ये एक टेस्ट होता है जिसमें हम पेशेंट को क्या करते हैं कि हम इसको ना दिन में तकरीबन 4 से 5 दफ़ा नैप देते हैं सुलाने का, और उसमें फिर हम चेक करते हैं कि पेशेंट का स्लीप टाइम कितना है और वो कितनी देर लेटा रहता है, लाइक वही नींद आने में कितनी देर लगती है, और दिन के टाइम में हम ये चेक करते हैं, और साथ उसका रैपिड आई मूवमेंट स्लीप का टाइम भी काउंट करते हैं। ये देखते हैं ज़्यादातर नार्कोलेप्सी के पेशेंट्स में। नार्कोलेप्सी आपको पता है कि एक स्लीप डिसऑर्डर है जिसमें पेशेंट्स को डे टाइम स्लीपीनेस और बहुत ज़्यादा होती है। ऐसे पेशेंट्स को दिन में नींद बहुत ज़्यादा आती है और वो बाकायदा मतलब उनको अटैक्स होते हैं नींद के, कि वो खड़े खड़े ड्राइव करते करते सो जाते हैं। और ना सिर्फ ये, उसमें और भी फिर इश्यूज होते हैं पेशेंट्स के, कि वो बहुत हेलुसिनेशंस भी होती हैं, उनको चीज़ें वीज़ें भी नज़र आती हैं, और वो अचानक से लॉफ्टर्स के भी उनको क्रैक्स आते हैं। तो ऐसे मतलब एक पूरा डिसऑर्डर है ये। साइकाइट्री में आप पढ़ेंगे तो जो नार्कोलेप्सी के पेशेंट्स होते हैं उनमें स्लीप असेस करने के लिए हम मल्टीपल स्लीप लेटेंसी टेस्ट करते हैं। अच्छा, ये डेफिनेशंस बताने से ज़रूरत है कि एमसीक्यूज़ में आती हैं यार, प्लीज़ याद कर लेना, इतनी आसान डेफिनेशंस तो कभी ज़िंदगी में नहीं मैंने देखी होंगी। ओके फाइन, अब हम करने लगे हैं मैकेनिज्म ऑफ स्नोरिंग, ठीक है। अच्छा, मैकेनिज्म ऑफ स्नोरिंग क्या है जी, कि सपोज कर रहे थे पहले मैं कि एक टनल लिया मैंने, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। ये जो टनल है मैं इसमें सबसे पहले यहाँ से एयर गुजारती हूँ, ठीक है। सिंपल एयर है, कोई आवाज़ तो नहीं आनी चाहिए कोई ख़ास किस्म की, ज़ाहिर है हवा की कोई ऐसी आवाज़ तो नहीं होती जब तक बहुत तेज़ ना चले। आराम से आवाज़ आई, हवा गुजर गई यहाँ से निकल गई, कोई आवाज़ नहीं आई। अब मैं इस हवा के रास्ते में इतनी बड़ी यहाँ ऑब्स्ट्रक्शन रख देती हूँ, ठीक है। जब मैंने ऑब्स्ट्रक्शन रख दी, उसके बाद जब हवा यहाँ से गुजारी तो यहाँ पर से गुजरते गुजरते जब वो इस तरफ से पहुंची तो उसने रास्ते में आवाज़ पैदा की, वाइब्रेशन जैसी साउंड आई। वो साउंड क्यों आई, क्योंकि जो एयर थी वो इस जगह पर आके ऑब्स्ट्रक्शन के साथ आके टकराई, और टकराने के बाद उसे अपना पाथवे चेंज करना पड़ा, बिकॉज एयर तेज़ी मतलब स्पीड से थी, ज़ाहिर है बिल्कुल ही स्लो तो नहीं थी, तो उसे अपना पाथवे एक जगह से टकरा के चेंज करना पड़े, तो वो जगह वाइब्रेट की है, वाइब्रेशंस। गाइस नाउ विल डू द मैकेनिज्म ऑफ स्नोरिंग। अब आपको इस डायग्राम में कितने सही से नज़र आ रहा है कि हमारे पास जो लेफ्ट में है जिसको इन्हें लेबल किया है नॉन ऑब्स्ट्रक्टेड एयरवे, इसमें वी हैव अ नॉर्मल एयरवे, यहाँ से हवा आ रही है फ्रॉम योर नोज एंड देन ये एंटर हो रही है एंड सीधा सीधा जा रही है, ठीक है। ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, ये आपकी सॉफ्ट, दिस इज़ योर सॉफ्ट पैलेट, ये आपका यूविला है, और ये पीछे फेरिंग्स के साथ कुछ भी इसको अटैच नहीं हो रहा। अब इस डायग्राम में आप देखें तो हमारा जो सॉफ्ट पैलेट और यूविला है ये बिल्कुल फेरेंजियल वॉल जो पोस्टीरियर है उसके साथ ऑलमोस्ट टच कर रहा है। ऐसे में जब हवा आप चाहे नाक से लें चाहे मुंह से लें, ऐसे में हवा का रास्ता नहीं बन रहा नीचे जाने का। आपकी अगर मुंह से भी हवा आ रही है तो वो भी टंग ऊपर हुई हुई है, रुक जाती है, और नाक से भी आ रही है तो वो भी रुक जाती है, और यहाँ पर आपकी नाक से भी आ सकती है और मुंह से भी आ सकती है, वो ठीक है। तो अगर मैकेनिज्म ऑफ स्नोरिंग बेसिकली ये होता है कि अगर आपका लेटे हुए आपके फेरेंजियल मसल्स बिल्कुल रिलैक्स कर जाएं, या फिर आपकी कोई भी ऐसी चीज़ है, कोई जहाँ रास्ते में ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए, मैं जिसकी कॉजेज़ आपको बताऊंगी, तो उसकी वजह से हमारे पास वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होती हैं जब एयर इन चीज़ों से टकराती है, और जब भी एयर इन चीज़ों से टकराएगी और वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होगी तो वो हमें स्नोरिंग के तौर पे सुनाई देती हैं, एंड 90 डेसिबल्स तक लाउड साउंड जो है वो हर्ड सुनी गई है अभी तक स्नोरिंग में। सो दिस इज़ द बेसिक मैकेनिज्म, ठीक है। अब अगर मैं इसकी जो मेन मसला था वो ऑब्स्ट्रक्शन थी ना, कि नोज में ऑब्स्ट्रक्शन आ रही है किसी भी जगह पर, इन योर रेस्पिरेटरी पैसेज ऑब्स्ट्रक्शन आ रही है, तो उस ऑब्स्ट्रक्शन को आप 3 जगह पर डिवाइड कर सकते हैं कि ऑब्स्ट्रक्शन इन द नोज और नेजोफेरिंग्स। इसमें क्या क्या चीज़ें आ सकती हैं आपको पता है। नोज और नेजोफेरिंग्स में मोस्ट कॉमन चीज़ जो होती है, एक होती है कि कोई आपका नेजल सेप्टल डेविएशन होती है, डीएनएस जिसको कहते हैं, उसकी वजह से हो सकता है, या फिर कोई ट्यूमर है, कोई मैस, कोई ग्रोथ है, कोई पॉलिप है, एडिनोइड्स हाइपरट्रोफी है, तो ये सारी चीज़ें आपकी ऑब्स्ट्रक्शन कॉज करती हैं नोज और नेजोफेरिंग्स में, और भी कॉजेज हो सकती हैं। अच्छा जी, उसके बाद हमारे पास दूसरी जो हम हेडिंग करते हैं वो है ओरल कैविटी एंड ओरोफेरिंग्स, ठीक है। ओरल कैविटी और ओरोफेरिंग्स में जो कंडीशंस हो सकती हैं वो है आपका सॉफ्ट पैलेट अगर जरूरत से ज़्यादा किसी का एलोंगेटेड है, ये यूविला एलोंगेटेड है, हो सकता है किसी के टॉन्सिल्स बड़े हैं, किसी की टंग बड़ी है, तो जितनी आपकी ओरल कैविटी में आपको चीज़ें नजर आ रही, टंग बड़ी होगी तो मैक्रोग्लॉसिया, एलोंगेटेड यूविला, एलोंगेटेड सॉफ्ट पैलेट, तो ये सारी बातें, या कोई भी ट्यूमर है बेस ऑफ टंग का, ठीक है। जो तीसरी हेडिंग होगी वो लेरिंग्स या लेरिंगोफेरिंग्स में जो प्रॉब्लम्स हैं वो आएंगी, ठीक है। तीनों एरियाज के हिसाब से हमने इनको डिवाइड कर लिया है। लेरिंग्स और लेरिंगोफेरिंग्स में क्या हो सकता है, लेरिंजियल स्टेनोसिस हो सकता है,
एपिग्लॉटिस की शेप अब नॉर्मल हो सकती है, मतलब कोई भी चीज़ जो आपको रास्ते में ऑब्स्ट्रक्ट करे वो हम इसमें लिख देंगे, ठीक है। साइट क्या क्या होती है स्नोरिंग की, मैंने यहाँ पर हेडिंग दी हुई है साइट्स ऑफ स्नोरिंग। तो मैंने भी आपको बताया था कि जब भी एयर गुजरेगी उस रास्ते में से और रास्ते में कोई ऑब्स्ट्रक्शन आएगी तो वो आसपास की चीज़ों से टकराएगी। अब टकराने के लिए क्या क्या चीज़ें हैं उसके पास, टॉन्सिल से टकरा सकती है, उसके अलावा फेरेंजियल वॉल से टकरा सकती है, उसके अलावा यूविला रास्ते में आता है उससे टकरा सकती है, टंग या बेस ऑफ टंग से टकरा सकती है। तो ये जब इधर इन सब चीज़ों से टकराती है तो इट प्रोड्यूसेस साउंड विच इज़ कॉल्ड एज स्नोरिंग। अच्छा, सिम्टम्स क्या होते हैं, जाहिर सी बात है कि आवाज़ बहुत ऊंची आती है, उसके साथ साथ पेशेंट को रात को नींद में डिस्टर्बेंस होगी, उसको डे टाइम स्लीपीनेस, दिन को नींद काफ़ी ज़्यादा आती है, उसको सर दर्द होते हैं, आपको जनरली बॉडी जिस्म में दर्द, डिप्रेशन, इरिटेशन, और इट इज़ एक सिंड्रोम उसे कहते हैं हम स्नोरिंग स्पाउस सिंड्रोम के आफ्टर मैरिज। ये चीज़ अगर स्नोरिंग जो है वो इतना बड़ा मसला भी कभी कभार क्रिएट करती है कि डाइवोर्स तक बात चली जाती है बिकॉज ऑफ स्नोरिंग ओनली, खराटे लेना, ठीक है। सो इट इज़ अ वेरी मेजर प्रॉब्लम। उसके बाद इसको ट्रीट कैसे करना है, हमने पहले सबसे देखना है कि प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर क्या है। अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन रास्ते में है तो उसको डेफिनेटली हमने रिमूव करना है, चाहे वो नोज में है, चाहे ओरल कैविटी में है, चाहे लैरिंग्स में है। दूसरी चीज़, पेशेंट का वेट रिड्यूस होना, पेशेंट की हाइजीन में जो है वो अल्कोहल, स्मोकिंग और इन चीज़ों का ना होना, ये सब कुछ भी उसे एक हेल्दी लाइफस्टाइल अडॉप्ट करने के बारे में ज़रूर बताना है। और अगर हमारे पास तब भी मसला हल नहीं हो रहा तो फिर यूविला को हम पैलेट के साथ ना बांध देते हैं, क्योंकि यूविला रास्ते में बहुत ज़्यादा आ रहा होता है ना। अगर ये आपका सॉफ्ट पैलेट है, ये आपका यूविला है सपोज, ठीक है, तो यूविला को हम पीछे पैलेट के साथ पीछे कर देते हैं सर्जिकली, उसे यूविलोप्लास्टी कहते हैं, ताकि रास्ता खुल जाए, ठीक है। सो दिस ऑल अबाउट स्नोरिंग। में तो कोई मसला वो यू कैन आस्क मी। थैंक यू। अगली वीडियो में हम करेंगे स्लीप एपनिया इंशाल्लाह।